नमस्कार, मैं KMG न्यूज़ से हूँ और हम मध्य प्रदेश के गुप्तेश्वर मंदिर जो कि हरदा ज़िले में हैं और यहाँ पे एक साधक हैं जो फॉरेन से आए हैं और 40 दिनों से साधना कर रहे हैं। वो किस विषय में साधना कर रहे हैं, किस परिप्रेक्ष्य में साधना कर रहे हैं और उनका विदेश से यहाँ आने का मकसद क्या है, उद्देश्य क्या है, चाहिए चलिए आइए हम उनसे जानते हैं। नमस्कार सर। हेलो। हेलो, व्हाट्स योर नेम? My name is Petrick Ziegler. Petrick Ziegler. From where you are? Well, I grew up in the United States, but I've lived all over. I've lived in New Zealand, Brazil, many different countries. And why you are here? Well, I'm here to do the 40-day retreat, sadhna, with Master Yogi Shiva. What kind of sadhna it is? What kind of sadhna? It's very specifically working with connecting to the sound of God. Mm-hmm. Sound of God. Yes. Which sound? It's working with the Om, the sound inside. You know, to connect, help you connect to God. Achha. What is Om? Om. Well, Om is, in a way, it's the name of God. Achha, it's the name of God. Yes. It's the vibration of God. Vibration of God. Yes, yes. Which want to tell something you, it means, huh? Yes. Achha, what you got from this place? Well, in this place I was able to, have a very deep experience and, connect with the sound and also come into a very, very deep state of peace with the mind. Have you ever done anywhere in India this kind of sadhana? I have done a few, but this was by far the most profound. Most profound? Yes. Yeah, very nice things you have done here. Yes. Just tell me about that. When you came from your foreign, what is the difference between this India and this place? Yes. And any other place which you have gone there? Well, India is a very, very unique country. There's no other country like India. You have a very strong spirituality here. You walk down the streets and you see people, they're praying, they're connecting to God. It's very, very strong influence here in India. So how you combine science and spirituality? They work together. Work together? They can work together, yes, if both are open to that, because it is a science. Yeah. Spirituality, is it also science? Yes, you want to tell? Yes, yes. It's just that the most of you, say you're Western scientists, they don't look into the spirituality as much. But that's changing. They're more and more working with quantum physics and other types of science, which they're seeing the spirituality and science coming together. Both are coming together. Yes. And what are you thinking about the spirituality now? It is being increased in the world? Are decreasing? I think it's increasing. Increasing. It's a polarity though. There's many people, I feel, becoming more connected to spiritual things. Okay. But also there's a group of people on the planet that also are getting away from it. So it's kind of a split in a way. Split in a way. Yeah. Why spirituality is required for people? Why is it required? Why spirituality is required? Required? Well, it's your own choice. It's not required. It's not required. Peace is enough. It's something you need to choose from your heart. Acha. Yeah. Okay, that's very nice, sir. Yes. It's very pleasure to meet you. Oh, good. And to meet you too. The sir, which is from here, from out of country, they had given what they have earned from this place. This is very good for us. जैसा कि आपने अभी देखा है कि पैट्रिक जिगलर जी ने उनको क्या अनुभव हैं इस स्थान पर और उन्होंने क्या पाया है, तो अब हम चलते हैं उनके गुरु के पास जिन्होंने कि उनको यहाँ शिक्षा दी और इसके जानकारी के बारे में बताया, माध्यम दर्शाया और वो किस प्रकार आगे बढ़ पाए, हम उनके पास चलते हैं। नमस्कार सर। आपका शुभ नाम? मुझे योगी शिवोहम कहते हैं। योगी शिवोहम, स्वामी तिलक जी का शिष्य हूँ। सर, आपका उद्देश्य बता पाएंगे? हाँ, हम लोग ये बताना चाहते हैं दुनिया को कि ईश्वर एक है, धर्म एक है, मार्ग एक है, सिर्फ व्यवहारिक स्तर पर ही नानत्व है। अच्छा। ये जितने भी धर्म कहलाते हैं वो मात्र एक संप्रदाय हैं, मानव निर्मित संप्रदाय हैं। अच्छा। वास्तव में धर्म वो है जो ईश्वर के नियम, ईश्वर के क्या नियम हैं,
उसको जानो उसको खोजो उसको जानो और उस पे चलो यही हमारा धर्म है अच्छा भौजी पैट्रिक जी आपसे कैसे संपर्क में आए और किस प्रकार आपने उनको दीक्षा दी और इस माध्यम में आगे बढ़ा पाए मैं स्वामी तिलक जी के शिष्य हूँ हाँ उनका सिद्धांतों का प्रचार करने के लिए मैं ब्राज़ील गया था 2016 में अच्छा वहाँ मेरा सत्संग चल रहा था तो उस शिविर में ये आए थे पति पत्नी दोनों ये योगी हैं हाँ और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के योगी हैं मिस्टर पैट्रिक जिगलर एंड शांति सुरले और ये अनेक देशों में जाते हैं वहाँ योग शिविर लगाते हैं कुंडली जागरण का अच्छा और सैकड़ों लोगों की कुंडलियाँ जागरण कर चुके हैं अरे वाह बहुत बढ़िया बात है हाँ लेकिन शक्तिपाद मार्ग से आगे का जो मार्ग है जो साकार मार्ग तक तो ये हैं निराकार निर्गुण जो मार्ग है उसमें इनकी पहुँच नहीं थी और उसके लिए ये गुरु की तलाश में थे अच्छा मुझसे मिलने के बाद इनको लगा कि हम सही जगह पर आए तो इन्होंने बहुत से प्रश्न किए और सभी का इनका समाधान हुआ और तब इन्होंने जिज्ञासा की कि हम आपसे दीक्षा लेना चाहते हैं तो पति पत्नी दोनों की दीक्षा ब्राज़ील में हुई है इसके बाद जब मैं वापस आ गया तो इन्होंने रिक्वेस्ट की कि हम एक महीने आपके साथ रह के साधना करना चाहते हैं तो 2016 में ये हरदा आए मैं पाठक कॉलोनी में रहता था वहाँ एक महीने साथ रह कर के इन्होंने साधना की फिर मैंने इन्होंने 40 दिन की साधना के लिए रिक्वेस्ट की 40 दिन की साधना हमारी एक रेयर साधना है दुनिया में ये किस प्रकार की साधना है जैसे चंद्रयान साधना होती है या अलग आत्म साक्षात्कार की साधना है आत्म साक्षात्कार की साधना है इसमें 40 दिन के अंदर सारी अनुभूतियाँ जो आत्मज्ञान के मार्ग में होती है वो 40 दिन में होती हैं और 40 दिन में यदि जिज्ञासु पात्र है तो आत्म साक्षात्कार होता है सत्य क्या है वो जान लेता है व्यक्ति मतलब इन 40 दिनों में अपने आप को यदि साधक के रूप में ढाल कर इस साधना को करे अगर उसका गुरु के प्रति समर्पण है विश्वास है अच्छा जो मार्ग हम लोगों का है उसके प्रति इनका समर्पण है इनकी अंतरात्मा को स्वीकार है कि हाँ वास्तव में यही एक मार्ग है हाँ तो उसमें सफलता 100% मिलती है क्योंकि हमारे सिद्धांत में गुरु एक ही है और वो ईश्वर है और वो हमारे हृदय में ही बैठा है लेकिन चूंकि वो निराकार है वो आपसे डायरेक्ट व्यवहार नहीं कर सकता इसलिए ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत है जिसको आत्म साक्षात्कार हो चुका है Enlightened person. उसके माध्यम से फिर वो गुरु कार्य करते हैं ईश्वर तो अगर शिष्य ये मन हृदय में धारणा कर ले कि मेरी दीक्षा सीधे ईश्वर से हो रही है हाँ। तो वो सफल हो जाएगा मतलब और अगर वो सोचता है गुरु को रखा जाता है लेकिन शिक्षा डायरेक्ट ईश्वर के द्वारा दिलाई ईश्वर से होती है बहुत ही बढ़िया चीज़ आप विचार करके देखें दीक्षा कौन दे रहा है शरीर दे रहा है मन दे रहा है बुद्धि दे रही है इंद्रियां दे रही कौन दे रहा ये तो सब जड़ है आसमान है बहुत बढ़िया चेतन तो एक अंदर बैठा वही है और ज्ञान भी उसी को है हाँ। तो दीक्षा भी वही देता है तो उसी से जुड़ना जरूरी है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू किसी भी महात्मा से आप दीक्षा लें अगर उसके अंतर्यामी से जुड़ जाओगे तो आप सफल हो जाओगे चाहे उसको ज्ञान नहीं है आपको सफलता मिल जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद जी शिवम जी जैसा कि सर ने बताया हम लोगों का एक और बता दूं कि ध्यान के लिए एक लक्ष्य चाहिए हम ईश्वर को कल्पना में तो कहते हैं ईश्वर है हाँ, पर कैसा है वो प्रत्यक्ष दिखना चाहिए ना हाँ, तभी तो ध्यान करोगे प्रत्यक्ष हो तभी ध्यान कर पाएंगे सही बात तो मैक्सिमम इंद्रिय के विषयों का ध्यान किया जाता है अच्छा पहले इंद्रियों के विषय में नहीं सामान्यतः हम लोगों का जो ध्यान है डायरेक्ट ईश्वर के मुख से जो ध्वनि आ रही है नाद जो पहली अभिव्यक्ति ईश्वर की है वो शब्द रूप में है शब्द रूप और वो शब्द यहाँ दशम द्वार से सुनाई देता है इंद्रियों से नहीं देता कान दशम द्वार को क्या बोलते हैं टेंथ गेट सहस्त्रार भी कहते हैं और ब्रह्म द्वार भी कहते हैं दशम द्वार भी कहते हैं नवी नौ इंद्रियों के बाद ही दसवां है इसी से ईश्वर का प्रवेश है इसी से ईश्वर का निर्गम है बहुत बहुत यानी जब मुक्ति होगी तो ये दशम द्वार खुलकर ही मुक्ति प्राण निकलेंगे प्राण यहीं से निकलेंगे तो समझिए मुक्त हो गया
अगर इंद्रियों से प्राण निकले तो वापस आना पड़ेगा संसार में. बहुत बहुत धन्यवाद भाजी आपका. आफ्टर 40 डेज ऑफ साधना द साधक केम आउट एंड व्हाट ही गॉट फ्रॉम दिस ही इज अबाउट टू टेल. ओके यस सो माय फर्स्ट डे we go into the market. Okay. And Yogi Shivaham taught me a very specific meditation for the 40 days. And most of the time in the 40 days, you know, you're sitting in the room by yourself. By you. So it's very easy. But today when I walk into the market, much noise, motorcycles, taxis, everything. But as I'm walking, I could still meditate. I could still hear the sound of God inside, and very, very good. It was noise was not disturbing you. No, it was wonderful, wonderful meditation. So Yogi Shivaham, a very good teacher. And during the 40 days, as you know, in India, every night sometimes, much music, very loud. Sometimes it would even shake my room. And one day I told Yogi Shivaham, you know, no one from foreign is going to come and do this meditation because it's the music is too loud. And he told me, he says, you know, when you become a master with the sound, these noises, they won't bother you. And then the very next day, I had this experience. It was like the music was loud, but I was able to still meditate. So this is one of the things that, you know, I was able to learn in this 40-day meditation. It's very nice experience here, sir. Yes. Sir, आप इस चीज को कैसा दर्शाना चाहेंगे, कैसा बताना चाहेंगे कि 40 दिनों की साधना के बाद क्या पाया जा सकता, कैसे पाया? जब साधना चल रही थी यहाँ पर लाउड स्पीकर का बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस था, तो इनको लग रहा था कि मैं इतने डिस्टर्बेंस में साधना कैसे करूँगा. मैंने कहा ये मन और इंद्रियों के विषय है, इनसे आपको कोई लेना देना नहीं है. आपको सीधे परमात्मा से आवाज़ आ रही, वो आपको बुला रहा है, उसको सुनिए. और जैसे यहाँ पर मैंने टच किया और इनको एकदम से साउंड सुनाना शुरू हो गया, उसके बाद इनको बाहर के ध्वनि से कोई डिस्टर्ब नहीं था. अभी जब ये आज घूमने के लिए निकले तो ये देख रहे हैं कि ये पूरा शहर की चिल्लकों के अंदर गाड़ियों की आवाज़ें, लेकिन ये स्पष्ट उस ध्वनि को सुन रहे थे. और ये लग रहा था कि जैसे मैं एक फिल्म देख रहा हूँ, इस संसार को एक फिल्म के रूप में, एक सिनेमा देख रहा हूँ, संसार को एक स्वप्न देख रहा हूँ. संसार में होके भी संसार से परे देख पा रहे हैं. संसार से परे बिल्कुल ईश्वर के साथ खड़े होकर के. और मुझे लग रहा था कि एक ईश्वर का स्वप्न है और वो मैं देख रहा हूँ. ये संसार वास्तव में है नहीं, ओनली जो देखने वाला वही सत्य है. ये उस ईश्वर की ध्वनि को सुनने के बाद पता चलता है. बहुत बहुत धन्यवाद. जैसा कि शुभम भाव जी ने हमें बताया कि इन्होंने अपने जीवन में अध्यात्म को कैसे उतारा और कैसे जीवन में ढाला, आज उनके बहुत सारे शिष्य बने जा रहे हैं, पूरे विश्व से उनके पास दीक्षा लेने के लिए आते हैं और अपने जीवन को समर्पित करते हुए ईश्वर की खोज में लगे हुए हैं. बहुत बहुत धन्यवाद.